हेलो दोस्तों, आज हमारे पास ये बैटरी आई है। इसमें दिक्कत ये चल नहीं रही है। पहले हम इसमें देखें क्या दिक्कत है। तो देखो, इसमें बिल्कुल ही नाम मात्र करंट भी नहीं है इसमें, लेकिन इसमें करंट है। इसमें करंट है, इसमें करंट है। इसमें अगर हम देखें तो इसका ये वाला सेल जो है खराब है। ये अंदर टूट गया है, ये वाला सेल इसका सेल ये टूट गया है। और बाकी इसमें ग्रेविटी किट देखें तो बैटरी डाउन है, 1100 है इसमें, 1100 इसमें है। इसमें भी 1100 है। इसमें भी 1100 है। इसमें भी 1100 है। इसमें भी 1100 है। बस सेल इसको इसमें दिक्कत है इसमें, क्योंकि ये इसका अलग है। इसको हम अलग करेंगे। इसका ये सेल ये हमने इसका अलग कर लिया सेल। इसकी पैकिंग है ये, और ये देखो टूटा हुआ है। ये इसका पार्ट टूटा हुआ है बिल्कुल ही। इसकी ये प्लेट ख़राब हो चुकी है। इसकी प्लेट इसकी ये प्लेट ख़राब है, टूट गई है। ये प्लेट नहीं डालेंगे। ये निगेटिव प्लेट है, ये निगेटिव है। ये सेपरेटर है इसके। इसका ये एक प्लेट नहीं पड़ेगी इसमें, जो डालेंगे फिर इसके बाद देखेंगे तो सही हो जाएगी। ले बंद इसका पड़ जरा नवीन कती करो लो कल्याण लगाओ में। हां मैंने ये संभाली लो ना, ये ना तो बोले ना लो बना ले आती है। लो ना
दे हो जाए एक और लेगा लेगा चाय दे अरे यार बना लगा नहीं और मिल कर बोलेगा स्टार्ट लगा रही है तो जा ऊपर है हाँ वाले ना पे पड़ो वाले पड़ो यार तो नहीं बोले क्या भाई चैनल है हमारा बना हुआ चैनल सब्सक्राइब करने में चैनल सब्सक्राइब बैठ रहा नहीं ना बोलो भाई अरे यूट्यूब पे जा रही है हाँ अपने बनाओ दे हाँ चल तो बनाई तो बंद क्या नाम से आती है हाँ गुड में बैटरी बात मारिए फिर नहीं है ये देखो बेटा नहीं कर jangan aja mau pakai belakang ये ठंडी वाली प्लेट है सब गर्म ही है वो ठंडी है जो अभी आपके में डालना है वो गर्म है गैस बैठना
कंपाउंड डब्बा खाली चार्ज होगा फोन कर दो हटा दे चार्जिंग में तो पर्सन का पता कागज हो छोटे लगा पतली पतली खड़ा है भैया भैया भी जय टेम्पल है मिल बेटा हेलो हाँ जी आइए बनाओ कल बनाऊंगा सब ठीक है ठीक है ठीक है
Lihat. Dia nggak dulu. Kalian